नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अमरिंदर कुमार झा है और मैं कंसल्टेंट फिजिशियन इंटेंसिविस्ट हूँ। इस कोरोना काल में बाईपैप की मशीन्स जो वेंटिलेशन मशीन है वो काफ़ी इस्तेमाल में आ सकती थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। यदि आज भी लोगों को इसका इस्तेमाल करना आ जाए तो काफ़ी जानें बच सकती हैं। पहले भी बाईपैप की मशीन घर में ही इस्तेमाल हुआ करती थी। यदि आपका मरीज़ सांस का दिक्कत है उसे और वो ज़्यादा बीमार नहीं है और उसकी कॉन्शियसनेस ठीक ठाक है, तो ऐसे में बाईपैप की मशीन का इस्तेमाल किया जा सकता है। ये मशीन पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन देता है। ये मशीन में 2 प्रेशर लगाए जाते हैं। जनरली जब हम सांस इंस्पिरेशन ले रहे होते हैं तो ऐसे में ज़्यादा प्रेशर डाला जाता है, जैसे कि 12 सेंटीमीटर H2O डाला जाता है, और जब हम सांस बाहर फेंक रहे थे एक्सपिरेशन, तो ऐसे केस में 5 या 6 सेंटीमीटर H2O का प्रेशर डाला जाता है। बस इतना, और साथ में रेस्पिरेशन रेट यदि हम 12 से 14 पर 1 मिनट में हम रेस्पिरेशन लेते हैं, इतना सेट करना पड़ता है। बाकी उस मशीन में ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता है जिसके लिए कि आपको हेल्थ केयर प्रोफेशनल की ज़रूरत पड़े। थोड़ी सी सेटिंग्स आगे पीछे करने से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। एक बात ध्यान रखना है कि मरीज का कॉन्शियसनेस अच्छा हो, क्योंकि ये जो वेंटिलेशन है ये इसकी हवा पेट में भी जाती है, और कुछ समय में यदि पेशेंट का कॉन्शियसनेस कम हो गया होता है तो ऐसे में जो पेट की जो खाने का जो पदार्थ हैं वो सांस की नली में भी जा सकते हैं। तो बस एक ही प्रिकॉशन रखना है कि पेशेंट का कॉन्शियसनेस लेवल अच्छा रहे, और यदि कुछ घंटों तक इस वेंटिलेशन का इस्तेमाल कर रखे हैं तो उसको फिर बाहर निकाल दीजिए। बाईपैप वेंटिलेटर में जो मास्क आता है वो थोड़े बड़े साइज़ का होता है। उसमें स्ट्रैपिंग्स होती है, 2 स्ट्रैपिंग ऊपर होती है और 2 स्ट्रैपिंग नीचे होती है। ये स्ट्रैपिंग को लगभग टाइट कर दिया जाता है, और ये जो एरिया है इसको फिक्स रखा जाता है कि कहीं यहाँ से कोई एयर लीक ना हो। साथ में ही जो बाईपैप वेंटिलेटर है इस पर ह्यूमिडिफायर होता है। उस ह्यूमिडिफायर में आपको RO का या साफ़ सुथरा पानी डाल दिया जाता है, जिसको कि बस भरना होता है। बाईपैप वेंटिलेटर काफ़ी सस्ता होता है, वो 30,000 से लेकर 1.5 लाख के बीच में आता है। ये वेंटिलेशन के लिए आपको ऑक्सीजन सिलेंडर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इनकेस यदि कभी कभी इस वेंटिलेशन के बावजूद भी ऑक्सीजन कम हो रहा होता है तो ऑक्सीजन का एक पोर्ट जो मास्क है उस एरिया में जाके अटैच कर दिया जाता है। बाकी ये बिजली से चलता है और ये काफ़ी हेल्पफुल है कोरोना के मरीजों को बचाने में।